फतेहपुर की बिंदकी विधानसभा के जोनिहा कस्बे में केंद्रीय मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति के पक्ष में जनसभा के दौरान सीएम योगी ने विरोधियों पर जमकर हमला बोला। सीएम योगी ने इस बार 400 पार के नारे को दोहराते हुए केंद्र में तीसरी बार एनडीए की अगुवाई में मोदी सरकार बनने की बात कही है। वहीं सीएम केजरीवाल की जमकर चुटकी लेते हुए कहा कि संगत का असर बुरा होता है, जेल के साइड इफेक्ट मुझ पर थोपने का काम कर रहे हैं केजरीवाल। वहीं उन्होंने कहा कि आपकी खांसी से दिल्ली की जनता भी खांसती दिखाई दे रही है। वहीं समाजवादी पार्टी को उनके कार्यकाल की याद दिलाते हुए कहा कि सपा की विशेषता युवाओं के हाथ में तमंचा। वहीं सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव की जनसभाओं में भीड़ न जुटने की बात कहते हुए कहा कि जनता ने उनको बोल दिया है कि आपसे हमें कानून व्यवस्था का खतरा है, आप घर पर ही रहें। इसके साथ ही तमाम मुद्दों को इंडिया गठबंधन को घेरते हुए जमकर निशाना साधा। भारत की सफलता पर, भाजपा की सफलता पर कांग्रेस और इंडी गठबंधन को अच्छा नहीं लग रहा है। वे सब बौखलाए हुए हैं, गुमराह करने वाले वक्तव्य दे रहे हैं, अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं। और अब तो हालत ये हो गई है, आप सोचो मैं फतेहपुर में आया हूं, ये मेरी चौथी सभा है आज की, और समाजवादी पार्टी को सभा करने के लिए कहीं जगह नहीं मिल पा रही है। जनता जनार्दन नहीं आ रही है। जनता जनार्दन करी भैया आप लोग घर में ठीक हैं, आप बाहर निकलेंगे तो सुरक्षा को खतरा हो जाएगा। जनता जनार्दन की जनता जनार्दन ही नहीं मिल रही है, और इसीलिए अब वे केवल प्रेस वार्ता तक सीमित हो गए हैं। और यही कारण है, देखो संगति का असर तो पड़ता ही पड़ता है। कांग्रेस के भ्रष्टाचार में लिप्त हो गए तो स्वयं भी लिप्त होते होते जेल की शिक्षों के अंदर चले गए, और जेल के साइड इफेक्ट को मुझ पे थोपने का प्रयास कर रहे हैं। मुझ पे मत थोपिए, लेकिन एक बात मैं जरूर बोलता हूं कि दिल्ली की जनता बड़ी सुकून से थी, आप फिर बाहर आ गए हैं। आपकी खांसी से दिल्ली की जनता भी खांसते हुए दिखाई दे रही है, हाँफते हुए दिखाई दे रही है। क्या कर दिया है आपने दिल्ली को? अरे आपको स्कूल का मॉडल देखना है